أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. قالوا بلى قد جاءنا نذير. فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسهقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أم اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى.
سوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله الصمد. ما شاء الله جزاكم الله خيرا. یہ تھے جناب قاری مجیب الرحمان صاحب جو اسی مسجد کے امام و خطیب بھی ہیں. ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے, ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے, میرے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. یہ جس قرآن کی تلاوت ہم سماعت فرما رہے تھے, یہ قرآن اللہ رب العزت نے نہ پتھروں پر اور نہ پہاڑوں پر نازل کیا, بلکہ اس قرآن کو اگر نازل کیا تو انسان پہ کیا. اور اسی لیے خالق کائنات نے قرآن میں کہا کہ انسان اپنے اوپر ظلم کرنے والا ہے کہ اتنی عظیم کتاب کو نہ تو پہاڑ جیسی ایک مضبوط چٹان نے اپنے اوپر نازل کروایا اور نہ ہی کسی اور چیز نے, ٹھہرا نادان تو انسان کہ اس نے اس عظیم قرآن کو اٹھانا برداشت کر لیا. اب سوال یہ ہے کہ یہ قرآن جس نے اٹھایا ہے وہ کون ہے؟ اگر نازل کرنے والا اتنا اعلیٰ ہے, نازل کرنے والا علی کل شئین قدیر ہے, اگر نازل کرنے والا علیم بذات الصدور ہے, پھر اس قرآن کو اٹھانے والا, اس قرآن کا بوجھ برداشت کرنے والا کون ہے؟ اور نام آئے گا, نام نامی اسم گرامی محمد آئے گا. اور اس قرآن کی مدد ہو, اس قرآن کی تلاوت تو ہو. افسوس ہے کہ جس نبی پر یہ قرآن نازل ہوا اس نبی کی شان بیان نہ ہو. یہ کیسا انصاف ہے؟ اسی انصاف کے ترازو کو مد نظر رکھتے ہوئے اب آپ کے سامنے جناب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں ہمارے بہت ہی محسن بھائی جناب عرفان سبحانی صاحب. ان سے میں التماس کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہوئی ظلم دی جدوں آخر میاں ظلم دی جدوں آخر میاں اللہ بھیجیا بدرے منیر میاں. سبحان اللہ. ہوئی ظلم دی جدوں آخر میاں اللہ بھیجیا بدرے منیر میاں. اے خلقت رب کولوں جدوں دور ہوئی, اے
खलकत रब को जदों दूर हुई गोदियां मना दी नूरों नूर हुई। अल्लाह दुनिया ते करम कमा दिता अल्लाह दुनिया ते करम कमा दिता मीर रहमत दा वसा दिता आया सादक पीर अमीन सोहना आया सादक पीर अमीन सोहना सारे जग तो वद के हसीन सोहना आ तेनू शान सुनावा शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया आ तेनू शान सुनावा शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया। सुभान अल्लाह दी आवाज़ नहीं आ रही। आह तेनू शान सुनावा शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया आ तेनू शान सुनावा शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया सोनम कीमत नी अस पीर बनाया है पटका मुहम्मदी दा गल विच पाया है सोनम कीमत नी अस पीर बनाया है पटका मुहम्मदी दा गल विच पाया है किथे जावा छड़ के जावा किथे जावा छड़ के मैं जावा शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया आ तेनू शान सुनावा शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया आप अल्लाह सोने नू मिराज कराइए नबियां दी मौलायो थे सफ बनवाइए आप अल्लाह सोने नू मिराज कराइए नबियां दी मौलायो थे सफ बनवाइए कीता जबरील फड़ के बावा कीता जबरील फड़ के बावा शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया आ तेनू शान सुनावा शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया सारे इस हब मदनी दे पैरोकार ने वद एक दूजे कोलो मदनी दे यार ने सारे इस हब मदनी दे पैरोकार ने वद एक दूजे कोलो मदनी दे यार ने उना नबी तो वारियां मावां उना नबी तो वारियां जाना शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया आ तेनू शान सुनावा शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया कसम खुदा दिए अकीदा साडा सुचा है सारिया इमामा चो इमाम साडा उचा है कसम खुदा दिए अकीदा साडा सुचा है सारिया इमामा चो इमाम साडा उचा है ओदे कदमा दे विच रुल जावा ओदे कदमा दे विच रुल जावा शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया आ तेनू शान सुनावा शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया आखे जबरील जग दिया लाड़िया कौन खलोवे गदर बाजो प्यारिया
आखे जबरील ऐ जगदिया लाड़िया कौन खलोवे तेरे अग बाजो प्यारिया। इस इमाम तो सदके जावा, इस इमाम तो सदके जावा, शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया आ तेनु शान सुनावा, शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया आ तेनु शान सुनावा, शाना पीर दिया बद्र मुनीर दिया। सलाम अलैकुम। ये थे जनाब इरफान सुभानी साहिब, जो हमारे दिलों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात सुना कर आराम और सुकून पहुंचा रहे थे। तो मैं अपने इन तमाम भाइयों का शुक्रगुजार हूं कि जिन भाइयों ने आज की इस महफिल का इनेकाद किया। मेरी मुराद जनाब कारी मुजीबुर रहमान साहिब और उनके वालदे गिरामी ज़ियाउल्लाह मदनी साहिब, तौकीर ऐवान साहिब और दिगर उनके रुफाका अहबाब। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिस तरह इन्होंने आज उसके घर में क़ुरान की महफिल को सजाया है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके घरों को भी शादाब व आबाद फरमाए और अल्लाह मालिक कायनात इनके घरों को जन्नतुल फिरदौस में भी तामीर फरमाए। अहबाब गिरामी कदर, इस तरह के आप अहबाब को मालूम है कि रमज़ानुल मुबारक की आमद आमद है और फिर इसी रमज़ानुल मुबारक में क़ुरान करीम को नाजिल किया गया। खालिक कायनात ने क़ुरान में कहा कि हमने क़ुरान को लैलतुल कदर के रात के अंदर नाजिल फरमाया। यहाँ पर मेरी इस गुफ्तगू का मकसद, यहाँ पर मेरी इस गुफ्तगू का मद्दे मुकाबिल ये है कि कुछ शर अनासिर लोग और इलम से दूरी रखने वाले वो लोग कि जो ये कहते हैं शबे बारात को क़ुरान नाजिल हुआ, जो लोग ये कहते हैं शबे बारात वाले दिन हमारी ज़िंदगियों का इख्तिताम व आगाज़ तहरीर किया जाता है, जो ये कहते हैं कि शबे बारात के रात हमारी ज़िंदगी का आगाज़ भी है, इंतहा भी है, हमारी किस्मत की ओढ़नी भी है, बिछोनी भी है, हमारी किस्मत के बुरी और अच्छे होने का एहतमाल भी है, मैं ये ऐलान कर देना चाहता हूँ कि इस ऐलान को खालिक कायनात ने 1400 साल कबल मेरे और आपके दिल की बहार मुहम्मद मुस्तफ़ा के सीने पर नाजिल करके फरमा दिया कि ये कुरान ना तो शबे बारात में नाजिल हुआ, ये कुरान ना तो रबीउल अव्वल के महीने में नाजिल हुआ, ये कुरान ना तो 12 रबीउल अव्वल को नाजिल हुआ, बल्कि ये कुरान अगर आया तो रमज़ानुल मुबारक में आया, ये कुरान अगर आया तो रमज़ानुल मुबारक की लैलतुल कदर की रात को आया। और ये वो कुरान है कि जिस कुरान के अंदर खालिक कायनात ने हर एक बात को वाज़े फरमा दिया, वातु इज्जु मन तशा वातु जिल्लु मन तशा बियादिकल खैर इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर। शबे बारात को ना इज्जत मिलती है ना जिल्लत मिलती है, शबे बारात को ना किसी बाबा के हाथ में किसी की कुंजी है, शबे बारात को किसी के पास कुछ भी नहीं, अगर ये इज्जत भी मिलती है जिल्लत भी मिलती है। उस कुरान ने बताया वातु इज्जु मन तशा वातु जिल्लु मन तशा, शबे बारात की रात को देगे पकाकर काबा के रब की कसम इज्जत नहीं मिलती, शबे बारात की रात को समंदरों के अंदर पानी उछाल करके समंदरों के अंदर उनके जनाब नजराने पेश करके ना इज्जत मिलती है ना जिल्लत मिलती है, ना किसी की वफात का वक़्त आता है ना किसी की विलादत का आगाज किया जाता है। खालिक कायनात ने यहाँ तक फरमा दिया इन्नहु अलीमुम बिदाति सुदूर के जो तुम लोगों के सीनों में है वो भी राज मैं जानता हूँ। फिर शबे बारात का कहाँ पर तज़किरा,
इस शबे बारात को जिस अंदाज से लिया जाता है, जिस अंदाज से मनाया जाता है, रब्बे काबा की कसम है, इस रात का इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं। जिस नजरिए से और जिस अंदाज से इस रात को इबादतें की जाती हैं, क्या मेरा अल्लाह पूरा साल किसी के नहीं सुनता, सिर्फ शबे बारात को सुनता है? क्या मेरा अल्लाह सो जाता है? क्या मेरा अल्लाह पूरे 12 साल, पूरा महीना, पूरे साल बिजी रहता है लोगों के कामों में और सिर्फ शबे बारात को उनकी सुनता है जो उसके सामने शबे बारात को इबादत करते हैं? नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। ये एक मेरे अल्लाह पर बहुत बड़ा बहतान है। अहबाब-ए-गिरामी, इस नज़रिए को दूर कीजिए।